फ्रेंड्स, मैंने आज बड़े दिनों के बाद शॉप ओपन की। रीज़न ये है कि मेरी मम्मी को ब्लड की प्रॉब्लम हो गई है, जिसकी वजह से हार्ट की भी प्रॉब्लम हो रही है। तो इसलिए मेरे लिए रोज़ शॉप ओपन करना या वीडियो बनाना पॉसिबल नहीं है। मुझे जब टाइम लगता है तो मैं शॉप ओपन कर लेती हूँ और वीडियो भी बना लेंगी और अपलोड कर लूँगी जैसे भी पॉसिबल होगा शॉप की या जो भी रेगुलर होगी। तो आप प्लीज़ मेरी मम्मी के लिए दुआ कीजिएगा। बाकी आजकल मार्केट वैसे भी डाउन था और अब मैं रेगुलर नहीं